अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये देखें दोस्तों, इनके लिए दोस्तों मैं घास ले आया था, देखें खा रहे हैं माशाल्लाह। आ जाओ भाई, आ जाओ, तुम भी आ जाओ। इसको दोस्तों खोल देते हैं, इनको भी देखें दोस्तों, आ जाओ आ जाओ, तुम भी आ जाओ, आ जाओ आराम से। ये दोस्तों चावल हैं तो इनको देते हैं हम डाइट। ये नहीं खा रहे दोस्तों, ये भी नहीं खाती दोस्तों, मुर्गी भी नहीं खा रही। खाओ भाई, क्यों नहीं खा रहे दोस्तों, पता नहीं क्या क्यों नहीं खा रही है, समझ नहीं आ रही मुझे। अच्छा, हमारे रैबिट तो खा रहे हैं घास, ये देखें।